ये देखिए इसमें ग्रीस कर रहे हैं एक्सावेटर में। टाटा हिटैची की एक्सावेटर है और इसमें हमारे भाई साहब ग्रीस कर रहे हैं। देखिए तो कहाँ कहाँ इसमें ग्रीस करते हैं वो मैं आप लोगों को भी बता रहा हूँ। देखिए पहले ये पॉकेट है, ये देखिए देखिए ऐसे करते हैं, इनको घुसेड़ के उसको दबाते हैं। ऐसे करके ये देखिए सारी पिनों में जो है ऐसे ही ग्रीस करते हैं जैसे कि कर रहे हैं। इनका पिन खत्म हो गया क्या? निप्पल ऊपर से कर दे। कितने दिन में हो रहे उस्ताद? कितने दिन में हो रही है? अच्छा करवाना कितने दिन में चाहिए? करवाना तो डेली चाहिए। डेली तो कहाँ आ पाएगी यहाँ सर्विस में? इधर वाली जाम है क्या? बस बस बस। अब पॉकेट को भी थोड़ा सा सीधा करेंगे, सीधा करके जो अंदर पिन हो जाती हैं उसको बाहर की ओर करते हैं ताकि अच्छे से ग्रीस जो है हो सके। ये देखिए अब इसको फैलाएंगे क्योंकि इसमें ऊपर भी पिन है तो ऊपर में दिक्कत होती है नीचे से, इस वजह से तो फैला लिया है। क्या करें उस्ताद? दिखा देंगे। ये हमारे उस्ताद हैं कमस्तू की जो है दूसरी एक्सावेटर चला रहे हैं, इनका भी अभी हम ग्रीसिंग करेंगे गाड़ी का। ये हमारे उस्ताद जी हैं। बना रहे हैं क्या रागा भी डाल दिया बना के हमारा शुद्ध आज का है। याद तो हम रोज ही करते हैं, हमारे बस की नहीं है ना यार, हमारे बस की नहीं है ना। इधर आना, यहाँ पे बहुत दिक्कत होता है। देखिए ऊपर एक निप्पल है, पूरा लगवा लो पूरा। ग्रीस आपने कर रखी। ये देखिए ऊपर में जहाँ जहाँ इसमें पिने हैं, जहाँ जहाँ इसमें सिलेंडर लगे हुए हैं वहाँ वहाँ उनमें पिन दी जाती है। सारी पिनों में ग्रीस ऐसे ही करना है जैसे कि ये कर रहे हैं। कमस्तू की है एक्सावेटर। ये देखिए ये हम लोग साइड पे आए हुए हैं। ये देखिए जीरो पे, यानी जहाँ से ये रोड बनना शुरू होती है तो वहाँ पे आए हुए हैं। पॉकेट में हो चुकी है और ये नीचे की ओर कर रहे हैं। फिलहाल में इसमें जो है ग्रीस तो अभी हो चुकी है लेकिन एक में निप्पल नहीं है, तो ग्रीस गन का जो हमारा ग्रीस का निप्पल है उसे खोल कर ऐसे ही करेंगे जैसे कि देखिए खोल रहे हैं।
ये हमारे सुधीर वस्ताद हैं इस मशीन के ऑपरेटर। निप्पल खोलने के बाद फिर इसमें ग्रीस मारेंगे क्योंकि उसका निप्पल टूटा हुआ है। पहले बड़ी समस्या एक यहाँ पे आपने पहले से मार रखी है ना कुछ ग्रीस है इसमें? अरे कहाँ मारा है, बिल्डिंग रोड ना रखा है। और इसका जो है एयर फिल्टर भी सफा करना है। देखिए हमारे कुंदन उस्ताद हैं जो कि खोल रहे हैं, थोड़ा सा टाइट है तो आप लोग प्लास या कोई चाबी लगा के इसको खोल लें। ये देखिए खुल गया, इसका ढक्कन निकालेंगे। ये देखिए इसके अंदर में भी एक लॉक लगा रहता है, उसे प्लास या कोई चाबी से खोलेंगे। जैसे आप लोग उसे प्लास से खोल रहे हैं, आप लोग देख लीजिएगा, आप लोग को जैसा सही लगे। देखिए ये देखिए खुल गया। फिल्टर में मारनी है, हो गया है, नहीं निकल रही है, हो गया है। अब अभी हम दूसरी एक्सकावेटर में जा रहे हैं। ये देखिए, ये देखिए, ये जो कि चल रहा है, पुल का निर्माण चल रहा है और बीच में पिलर बनाना है। तो इस हिसाब से जो है ये देखिए दूसरी एक्सकावेटर ये हमारी चल रही है। ये भी कमस्तू की है लेकिन ये पुराना मॉडल है और वो नया मॉडल था। तो इसकी पॉकेट में खाली ग्रीसिंग करनी है, खाली पॉकेट में ग्रीस मारना है। ये देखिए, ये भाई साहब हैं हमारे जो कि ग्रीस मारते हैं। तो अभी ये देखिए घर में ग्रीस करेंगे। देखिए नीचे का पीला है, ये बॉकेट के है, दूसरी कमस्तू की एक्सकावेटर है और ये NH4 है, हाईवे 4 लाइन है। ये देखिए यहाँ का कुछ ऐसे नज़ारा है। ये पुल का निर्माण हो रहा है, वहीं पे जेसीबियाँ चल रही हैं। ये हमारे कुंदन उस्ताद हैं जो कि फ़िल्टर साफ करके इसका आए हुए हैं और इसका फ़िल्टर फिर वैसे ही लगाएंगे। देखिए ये देखिए फ़िल्टर बॉडी में फ़िल्टर को संभल कर रहे हैं। ये इधर का नज़ारा है बैक का। इस साइड में हाईवा खड़ा हुआ है जिसमें कि मिट्टी लोड कर रहा है। ये देखिए कुछ ऐसे नज़ारा है। फाइनली दोस्तों ग्रीस सारी हो चुकी है। अब हम लोग जाएंगे खाना खाने के लिए, लंच का टाइम हो रहा है। तो फिर मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।